चलो फुटबॉल को मार देता हूँ। अरे क्या है, तो चिंकी के रेट पर चला गया। एक तो मेरा सब पापड़ गिर गया नीचे की ओर। तुम लोग को देखो मार के नहीं बनता है देख करके। अब मैं कैसे खाऊंगी, पूरा नीचे गिर गया है। तो चलो इसको उठा करके ले चलते हैं भैया। ठीक है चलो, अच्छा ले चलो यहाँ से इसको। चलो इसको अपने घर के अंदर रख लेते हैं और साइड साइड से इसको जल्दी जल्दी से लगा देते हैं। फिर इसको टेप से मार देते हैं। लास्ट तक देखते रहिए, देखिए कैसा बन करके दिखाई देने लगेगा। चलो फिर टेप को भी मार देते हैं अच्छे तरीके से। ये देखो अब कैसा दिखाई दे रहा है। अरे वाह भैया, तो बहुत ज्यादा सुंदर दिखाई दे रहा है। आप लोग क्या कर रहे हैं, जल्दी से लाइक एंड सब्सक्राइब करिए। ये लो चिंकी, तुम्हारा ये आ गया है बर्थडे का। ये तुम्हारे लिए ही है। हम दोनों लोग मेहनत करके बनाया है इसको। अच्छा सॉरी, माफ कर दे रही हूँ। आज के बाद से ऐसा मत करना गलती। आप लोग भी लाइक कर दीजिएगा दोस्तों।